I don't know how you felt about the course. Yesterday I gave you an overview of econometrics course and I talked about it a bit, kind of giving you overall picture of the econometrics course, and I was telling you that I would be talking about statistics for a while and then I will switch back to econometrics. So today I'm going to talk about statistics, but it will be a very quick overview. It's more like when you see these highlights of a cricket match, a test match. So today will be a quick overview of some statistics concepts which you have already studied. Since you have already studied two courses, you took two courses of statistics, so I wouldn't be spending too much time on it. I will be just giving you a refresher. The rest, whenever you are come across with some statistics concept in my course, I will be trying to tell the story, the theory behind it, and will try to build my argument while explaining that thing again. So let me start with the first previous lecture. I talked about the nature of the course. I give you the grading formula following all these things. We talk about econometrics. Again, a very quick overview. It's the application of statistical tool to economic data. It helps us to test, to predict, to forecast economic theory. It helps us to find relationship among economic variables, or you can define it, it's a combination of mathematics, economics, and statistics, or statistical theory and mathematical tools application in economics. We talked about the applications of econometrics as well, a number of applications in HR, in marketing, in economics, so I hope you have some idea of that as well. Today, I'm going to talk about some concepts related to statistics. I will try to do that with the help of you people. So I will be asking you and you will be giving me some feedback, and then we go like that. Okay, so let me start with the first one. Well, this is a quick overview. The topics which I thought you should have a quick overview. Some of you will be familiar with all of these concepts. Some of you कुछ लोगों को लगेगा हाँ पढ़ी थी भूल गए हैं बट बहरहाल विल ट्राई कि आपको एक रिफ्रेशर दे दूँ रैंडम वेरिएबल डिस्क्रीट एंड कंटिन्यूस जो उसकी डिस्टिंक्शन है रैंडम एक्सपेरिमेंट प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन बाइनोमियल पाइथन नॉर्मल स्टैंडर्ड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन एंड देन हाइपोथेसिस टेस्टिंग एंड इनोवा दिस इज अ वेरी क्विक ओवरव्यू सो टाइप्स ऑफ वेरिएबल्स व्हेन वी टॉक अबाउट वेरिएबल्स नॉर्मली वी do a very major distinction between these variables. Can anyone tell me what is these two major categories of variables? Koi bhi variable hota hai economics mein, management mein. Dependent and independent you do when you model it. I'm asking before that. When you measure a variable, qualitative, quantitative. So bigger category. You divide the variable into two categories, qualitative variable and quantitative variable. There is one variable which you can measure with accuracy, with exactly with the numerical value, and then there is another variable which you can't. Well, मुझे लग रहा है कि वो जलसे की तरह स्पीकर अक्सर खराब हो जाता है. So दूसरा जो variable होता है वो qualitative होता है. You can't measure it numerically. So quantitative and qualitative variable. Quantitative variable, characteristics expressed numerically, and you can measure it as it is. जो value होती है उसको आप properly measure कर लेते हैं और qualitative variable जो non numerical value होती है जिसको आप measure नहीं कर सकते rather आप कोई उसके लिए factors use करके उसके through उसको measure करने की कोशिश करते हैं इसमें हमारे पास wage income है quantitative में और qualitative में सेटिस्फैक्शन हो गया इंटेलिजेंस होगी पावर्टी होगी एंड सो मेनी मोर थिंग्स ठीक है ना ये सारे क्वालिटेटिव वेरिएबल्स हैं आई थिंक यू आर ऑलरेडी फेमिलियर विद दैट सो लेट्स मूव फर्दर देन क्वांटिटेटिव वेरिएबल्स को बाद में फिर हम दो और कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं नेमली डिस्क्रीट वेरिएबल्स एंड कंटिन्यूस वेरिएबल जो भी आखिरी आए दरवाजा बंद करें लास्ट वन सो Discrete variables are those variables which comes with interval जिसमें आपके पास उसकी जो number value होती है that's in integer it can't be in points or decimal or fractions
or continuous variable can have any value. It could have an integer value or it could have any values, points may be aa sakta hai. So discrete variable is one that can take only a discrete set of integer value or whole number values. The values are taken by jumps or breaks. Normally hum isko kehte hain ki ye counting hoti hai. It's like the number of chairs, the number of rooms, the number of cars, things like that. Jo fractions mein nahi aati, you don't say 2.5 chairs, 2.5 room. But normally you don't have 2.5 rooms. You have either 2 rooms or 3 rooms. Theek hai, aur is tarah baatein chalti hain. A discrete variable represent count data such as, well, these are the example I just mentioned. Continuous variable can take any value. It could be fraction bhi ho sakta hai, koi whole number bhi ho sakta hai. Aur isko hum normally ek domain, ek do values ke darmiyan define karte hain, and we say it can take any value within that range. For example, agar hum weight ki baat karte hain, so if we say some person weighs 75 kg, it could be 75.00001 69.9999, or it could take any value. It depends on our measurement skills or our ability to measure that thing to the accuracy. So that's why we say continuous variable could take any possible value within a given range. Uske baad aur kya hai? I'm going very quickly because you have already studied that. It's not a new things for you. And continuous variable represent measurement of data such as of age, person, height of the plants, the weight of a commodity, the temperature at a place. A variable whether countable, this is important. A variable whether countable, that's a discrete, or measurable, quantitative, qualitative. But whenever we use the term variable, we represent it with a capital letter X or Y. Iske through hum isko represent karte hain. And sometime when we want to refer to a particular value, we normally put a subscript to it, xi or xj sort of thing, to refer to a particular observation which is representing the value of that particular variable. Sometime we put like x1, y1 or x2 or x3, referring to the third or second or first value, depending upon whichever value we want to represent for that particular random variable or continuous variable. So very quickly, this is the summary of what I have just talked. Variable, then you have two big division: quantitative, qualitative, continuous, discrete, and then what is continuous, what is discrete. So should be clear. Theek hai? So jab your terms use ho, you shouldn't be confusing with that. Ye discrete hai, ye continuous hai. There is one another thing which I will talk about it at a later stage. How we measure a variable. There are 4 scales to it. Nominal, ordinal, interval, and ratio scale. We're going to talk about that later. Okay, then the second thing which I want to talk about is random experiment. So when we talk about random experiment, you can think of a certain example. For example, if there is a fair coin, by fair coin I mean when you throw that coin or toss that coin, the chances of having one side or other side is equal. Every time when I throw that, when I toss that coin, the chances of having each side is equal, so we call it a fair coin. Or we can think of throwing a balanced die, so 6 side, 1, 2, 3, 4, 5, 6, so any side have equal chances of occurring. Or we can think of drawing a card from a well-shuffled deck of 52 cards, 52 playing cards hote hain. So if you draw any card from it, the probability of having any of card is same. Agar main isko technical jargon use karu, probability ki term use karu, otherwise we can say the chances of having any of that card is equal. So selecting a sample from a population, this is the more relevant to you people. Whenever you will be doing your projects later stage pe aap karenge mukhtalif courses mein, shayad aap already karte rahe hain ya aage karenge, you will need to do a surveys. सर्वे आपको करने पड़ेंगे, आपको क्वेश्चनियर बनाना होता है, एंड देन यू गो फॉर सर्वे कलेक्टिंग डेटा. सो हम कहते हैं कि जब हम ये सर्वे करते हैं, हमारी अजम्पशन ये होती है कि जो सैंपल हम कलेक्ट कर रहे हैं या उसके लिए जो ऑब्जर्वेशन हम कलेक्ट कर रहे हैं, तो उसे रैंडम सैंपलिंग का जो कॉन्सेप्ट है कि द चांसेस ऑफ सेलेक्टिंग एनी एलिमेंट विद इन यूर पॉपुलेशन हैज सेम एज एनी अदर आइटम और एलिमेंट इन यूर पॉपुलेशन. सो दीज आर सम एग्जाम्पल ऑफ रैंडम एक्सपेरिमेंट्स. रैंडम एक्सपेरिमेंट है क्या? हम कहते हैं कि रैंडम एक्सपेरिमेंट की 3 प्रॉपर्टीज होती है. देयर आर 3 प्रॉपर्टीज. इफ एन एक्सपेरिमेंट हैव दीज 3 प्रॉपर्टीज, दैट्स कॉल्ड अ रैंडम एक्सपेरिमेंट.
The first one is the experiment can be repeatedly repeated practically or theoretically to any number of times. We say when we do an experiment, we can repeat it for n number of times. It could be for theoretically, aap kar sakte hain. For example, we say I toss a coin for 100 times. One time I get head, and then tail, and I can generate certain kind of a theoretical data, or I can arrange it in any order, keeping in mind ki 50 head rakhne hai, 50 tail rakhne hai, so that the chances shows equal ki 50-50 hai. So theoretical kind of thing, ya waise hum koi function define karke uske through usko draw kar sakte hain, or we can do it practically, having a coin and tossing it every time and writing down this outcome and sort of make observations out of it. So we can do that. Secondly, the experiment always has two or more possible outcomes. This is important. Randomness mein ye condition hai ke jab aap experiment kar rahe hain uske jo possible outcome aa rahe hain, that's more than two. Two ya two se zyada ho. Because if you have just one outcome, it's not a random thing. It's a certain thing. You know that I will do this experiment and this thing will happen. Ek se zyada outcome hone chahiye. And then the third one is the outcome of each repetition is unpredictable. It's unpredictable. You don't know in advance that what will be the possible outcome. It could be head, it could be tail, it could be 1, 2, 3, 4, 5, or any other number, including 6 for die, or it could be any card from the 52 cards. Or jo bhi main population se agar sample select kar raha hu, to kaun sa element select hoga, I don't know in advance. So there is some degree of uncertainty in it. So there is three properties in a random experiment. So when you want to see if an experiment is a random or not, you apply these three principles to it one by one, and then if it follow all the three, you say it's a random experiment. Theek ho gaya? Random experiment ki ek example hai. This is a simple die roll hoti hai 60 times, and this is x. So x shows the outcome ke 1 aata hai, 2 aata hai, 3, 4, 5 and 6. Kitni dafa aata hai, uski frequency hai. So if 1 comes out of 60, 8 time 1 result hua hai, 2 jo hai that's 10 time, 3 jo hai that's 9 time, 4 jo hai 12 time, 5 jo hai 11 time, and 6 jo hai 10 time. So that's a kind of a, I will call it a random experiment. Why am I calling it a random experiment? For time being, ignore this table. Because it meets all the three possible conditions of a random experiment. I repeated it for 60 times. It could have been done for 600 times or 6 times or any other times. It has more than one possible outcome. And obviously, I didn't knew in advance when I was rolling the die that what will be the possible outcome. Ye jo table banayi hui hai, this is more of statistics 1. जहाँ पे आपने मीन कैलकुलेट करना सीखा था फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन का. सो दिस इज फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन का जब आप मीन कैलकुलेट करते हैं, यू हैव सर्टेन वेरिएट्स एंड यू हैव द फ्रीक्वेंसी ऑफ दैट. सो यू मल्टीप्लाई दैट टू क्रिएट अ कॉलम व्हिच इज कॉल्ड एफएक्स. सो दैट्स द सम ऑफ एफएक्स. उस कॉलम को आप ऐड करते हैं और फिर उसको डिवाइड करते हैं विद द सम ऑफ द फ्रीक्वेंसी. और इसी तरह आप वेरियंस को कैलकुलेट करते हैं, एक्स आई माइनस मीन. मीन इज द एवरेज. सो यू ऑलरेडी कैलकुलेट 3.6. सो हर वैल्यू से आप एक्स आई की जो वैल्यू है इससे मीन को सब्ट्रैक्ट करते हैं, उसको स्क्वायर करते हैं और उसको समेशन एफ और द सम ऑफ द फ्रीक्वेंसी से दोबारा डिवाइड करते हैं. स्टैंडर्ड डेविएशन है उसका स्क्वायर रूट रहते हैं वेरिएंस का. सो यू गॉट स्टैंडर्ड डेविएशन. सो दैट्स अ वेरी क्विक ओवरव्यू ऑफ द रैंडम एक्सपेरिमेंट. देन देयर इज सम मोर थिंग्स रिलेटेड टू प्रोबेबिलिटी. मोस्ट प्रोबेबली एवरीवन नोज व्हाट इज प्रोबेबिलिटी. प्रोबेबिलिटी के साथ एक और जो हम यूज करते हैं व्हिच वी कॉल सैंपल स्पेस. I hope you are familiar with that as well. Sample space refers to a set consisting of all possible outcome that can result from a random experiment. So we just talked about a random experiment. So when you do a random experiment, there could be n number of possible outcomes for that. So when you list all that possible outcomes for from a random experiment, we'll call this a sample space. Sample space can be denoted by S. S से normally हम इसको denote करते हैं, which shows the sample space. So each possible outcome is a member of the sample space and is called a sample point in that space. So अगर हम किसी एक उसमें से observation को select करते हैं, एक single outcome को select करते हैं, so we call it a sample point event भी कहते हैं. So the experiment of tossing a coin result in either the two possible outcome, a head or tail. So उसका sample space head or tail ही होगा. We assume that no possible that it's not possible for the coin to land on its edge or roll away. ठीक है ना? ये
एंड देन सो सैंपल स्पेस आप कैलकुलेट या डिराइव कर सकते हैं. दूसरी जो चीज़ है सैंपल स्पेस सैंपल पॉइंट या इवेंट्स के हवाले से है कि इवेंट्स क्या है. सो सिंगल सबसेट ऑफ फ्रॉम द सैंपल स्पेस इज कॉल्ड इन इवेंट. फिर इवेंट की हम कैटेगराइजेशन करते हैं. देर आर नंबर ऑफ इवेंट्स. एक को हम सैंपल इवेंट कहते हैं जिस इन इवेंट दैट कॉन्टेन एग्जैक्टली वन सैंपल पॉइंट. लेट्स से यू हैव ए रेंडम एक्सपेरिमेंट. यू हैव अ सैंपल स्पेस ऑफ इट. एन उसमें इवेंट्स हैं, पूरा सेट है. उससे आप एक को सेलेक्ट करते हैं. सो वी कॉल दिस अ सैंपल इवेंट. आपने एक सैंपल सेलेक्ट किया. यू कैन थिंक ऑफ अ पॉपुलेशन. ऑल पॉसिबल सैंपल्स कैन बी विड्रॉन फ्रॉम दैट एंड दैट्स यू जस्ट पिक वन. सो दैट्स अ काइंड ऑफ अ थिंग. इस केस में हम कह रहे हैं फॉर एग्जाम्पल अकरिंग्स ऑफ सिक्स व्हेन अ डाई इज थ्रोन. सो देर आर सिक्स पॉसिबल आउटकम एंड वी टुक जस्ट सिक्स आउट ऑफ इट. सो दैट्स अ सैंपल इवेंट. ठीक है. उसके बाद हम बात करते हैं कंपाउंड इवेंट. समटाइम वी टॉक अबाउट कंपाउंड इवेंट. दिस इज स्लाइटली डिफरेंट. इसमें हम ये कहते हैं इन इवेंट दैट कंटेन मोर देन वन सैंपल पॉइंट एंड इट्स प्रोड्यूस्ड बाय यूनियन ऑफ सैंपल इवेंट्स. इसमें एक से ज्यादा इवेंट्स को हम सेलेक्ट करते हैं और उस पर बात करते हैं. बाज़ औक़ात वी आर इंटरेस्टेड इन थिंग्स लाइक यहाँ पे जो एग्जाम्पल दी है कि दैट व्हेन अ डाई इज थ्रोन द अकरिंग्स ऑफ अ सम ऑफ 10 विद अ पेयर ऑफ डाइज इज अ कंपाउंड इवेंट. लेट्स से वी थ्रो टू डाइज. So there are 36 possibilities of that. That both has 1-1, both has 2-2, both has 3-3, both has 4-4, both has 6-6, and then you can make multiple sets of it. So sample space 36 atoms ho jate hain. And then you say, okay, we see ke 10 kitno mein aa rahe hain. Ya koi aisa jisme koi aur combination dekhte hain ke jisme 6-7 aa raha aur 10 ban raha ho. So you combine two events together and then you call it a compound event. थर्ड केस जो हम यूज करते हैं दैट्स म्यूचुअल एक्सक्लूसिव इवेंट्स और डिसजॉइंट इवेंट्स. इसमें हम कहते हैं कि दो इवेंट्स जो एक साथ नहीं हो सकते. फॉर एग्जाम्पल इफ यू टॉस अ कॉइन इट कुड हैव एदर हेड और टेल. इट कांट हैव बोथ. सो इस केस में हम कहते हैं कि दीज टू आर म्यूचुअल एक्सक्लूसिव और दीज आर डिसजॉइंट इवेंट. दे कांट अकर ऑल टुगेदर. होता है इस तरह भी कि दो इवेंट्स एक साथ नहीं हो सकते. देर आर एग्जाम्पल्स फ्रॉम ऑल दीज थिंग्स इन द रियल लाइफ एज वेल. फॉर एग्जाम्पल बैकइन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट की बात थी दैट दे कांट कोएग्जिस्ट एंड देन कम्स स्टैगफ्लेशन जिसमें इन्फ्लेशन भी थी और अनएम्प्लॉयमेंट भी थी जस्ट लाइक वी आर फेसिंग नाउ इन पाकिस्तान. अगर आप पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में बात करें सो इट्स अ काइंड ऑफ लाइक द रियल वर्ल्ड फिनोमेना यू कैन थिंक ऑफ. इसके बाद है एग्जास्टिव इवेंट्स. एग्जास्टिव इवेंट्स रेफर्स टू इवेंट्स आर सेट टू बी एग्जास्टिव when the union of mutual exclusive event is equal to the entire sample space. So he says there are two events or there are more than two events which cannot happen together. It's like two or three possibilities or n possibilities of a certain experiment which cannot happen together. But if you take the union of that, it's equal to the entire outcomes of your random experiment. So we call these particular events or these particular outcome or random experiment as exhaustive events. Ji. एग्जाम्पल है यहाँ पे इफ वी थ्रो ए फेयर कॉइन हेड एंड टेल आर कलेक्टिवली एग्जास्टिव इवेंट. कलेक्टिवली एग्जास्टिव है बिकॉज यू टेक द यूनियन एंड यू गॉट द ऑल पॉसिबल आउटकम्स. सो सिमिलरली 1, 2, 3, 4, 5, 6 जो आउटकम है डाई की इफ यू टेक वन आउट ऑफ इट दैट्स अ सिंगल इवेंट. इफ यू कांट से दैट 1, 2, 3, 4, 5, 6 हैपन सिमल्टेनियसली इट कुड बी एदर 1, एदर 2, एदर 3 और एनी ऑफ इट. सो इट्स अ डिसजॉइंट इवेंट. But when these disjoint event का आप union लेते हैं you get the entire sample space. So that's why we call it collectively as exhaustive events. इसमें union का concept है कि you merge them together or you combine them together. So we call it collectively exhaustive events. Equally likely is very simple. It's one two events or one event is as likely to occur as the other. और अगर आपको प्रोबेबिलिटी का कॉन्सेप्ट क्लियर है सो द प्रोबेबिलिटी ऑफ टू इवेंट्स इज ऑफ इक्वल. सो वी से दीज आर इक्वली लाइकली इवेंट्स. ठीक है. सो इसमें अगेन हम कहते हैं व्हेन यू थ्रो ए कॉइन द प्रोबेबिलिटी ऑफ हैविंग हेड और टेल इज हाफ. सो बोथ आर इक्वली लाइकली बट दीज आर द कंडीशन दैट इट्स अ फेयर कॉइन. इट कांट बी अनफेयर कॉइन एंड ऑब्वियसली देन द प्रोबेबिलिटी ऑफ वन टू अदर मे बी डिफरेंट. नाउ we are going a bit more towards the complexity of random variables. ठीक है. So random variables क्या है. Random variable is a numeric outcome resulting from an experiment. एक experiment हम कर रहे हैं उसके outcomes आ रहे हैं. So that's the
जनरेशन ऑफ ए रेंडम वेरिएबल. कॉइन टॉस कर रहे हैं बार बार, कभी हेड आ रहे हैं कभी टेल आ रहे हैं, सो इट्स फॉलोइंग अ रेंडम एक्सपेरिमेंट आउटकम उसका आ रहा है, सो इट्स अ रेंडम वेरिएबल. सिमिलरली कोई और चीज़ हो सकती है, कोई और एक्सपेरिमेंट हो सकता है, यू कैन थिंक ऑफ मैनी एक्सपेरिमेंट्स. सो हम कहते हैं उसका जो न्यूमेरिकल आउटकम आ रहा है विच इज ऑल रेंडम वेरिएबल, आई रोट आर वी इज टू मेक इट एब्रीवेशन. फिर हम कहते हैं कि इसको भी हम जिस तरह हमने वेरिएबल की बात की कि क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव है, फिर डिस्क्रीट है और कंटिन्यूस वेरिएबल है, सो इसी तरह हम रैंडम वेरिएबल में वी कैन से डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल एंड कंटिन्यूस रैंडम वेरिएबल. सो डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल्स इज दैट वेरिएबल विच कैन टेक ओनली अ फाइनाइट और अकाउंटेबल इन फाइनाइट सेट ऑफ आउटकम. जैसे कॉइन थ्रोइंग है, सो इट कुड हैव वन और टू ही होगा, या अगर हम डाई की बात करें, सो इट कुड हैव वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, इट कांट हैव बिटवीन वन और टू एनी थिंग, और थ्री और फोर के दरमियान कोई वैल्यू नहीं आ सकती, फ्रैक्शन नहीं आ सकते, वही वाली बात है. पर इट्स नाउ इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ रैंडम वेरिएबल और हम थोड़ी सी उसकी इंटरप्रिटेशन डिफरेंट कर रहे हैं. सो रैंडम वेरिएबल को हम नॉर्मली एक्स या वाई से अपर लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं, और उसके इंडिविजुअल आउटकम को हम स्मॉल लेटर सच एज स्मॉल वाई अल्फाबेट से. दिस इज बिकमिंग कॉम्प्लिकेटेड. प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन कैन इट हैपन एनीहाउ. फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन इट्स अ वेरी सिंपल कॉन्सेप्ट. देखिए जब आप कोई डाटा कलेक्ट करते हैं रॉ फॉर्म में, यू हैव अ ह्यूज वॉल्यूम ऑफ डाटा, सो व्हाट यू डू, यू ट्राई टू प्रेजेंट इट इन अ फॉर्म विच इज अंडरस्टैंडेबल टू द पीपल, सो या टू द रीडर्स, या जिसको आप किसी पर्पज के लिए यूज कर सकते हैं, यूजफुल हो सकता है, रिप्रेजेंटेशन वे है. उसमें आप क्या करते हैं, आप देखते हैं कि एक ऑब्जर्वेशन कितनी दफा रिपीट हो रही है, सो यू मेक अ काइंड ऑफ अ टेबल, टेबुलर फॉर्म में उसको कन्वर्ट करते हैं, जिसमें एक साइड पे आप वो नंबर्स लिखते हैं और दूसरी साइड पे उसकी रिपीटिशन लिखते हैं, कितने टाइम्स वो चीज़ रिपीट हो रही है, एंड वी कॉल दिस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन. इसी फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन को आप फ्रीक्वेंसी को रिप्लेस कर रहे हैं प्रोबेबिलिटी से, सो इट बिकम प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन. एक साइड पे आपके पास रैंडम वेरिएबल है, एंड देन यू से रैंडम वेरिएबल क्या है, इट्स आउटकम ऑफ अ रैंडम एक्सपेरिमेंट. रैंडम वेरिएबल कम्स फ्रॉम आउटकम ऑफ अ रैंडम एक्सपेरिमेंट, सो यू हैव अ नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम ऑफ अ रैंडम वेरिएबल. फॉर एग्जाम्पल अगर आप कॉइन टॉसिंग की एक्सपेरिमेंट की बात करें, देर आर जस्ट टू पॉसिबल आउटकम. सो आपके पास हेड है और टेल है, एंड यू रिपीटेड दैट एक्सपेरिमेंट फॉर 100 टाइम्स, सो यू कैन राइट कि अच्छा हेड की इतनी फ्रीक्वेंसी है और टेल कितनी है, सो यू गॉट अ फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन, एंड देन इन टर्म्स ऑफ प्रोबेबिलिटी इफ यू कन्वर्ट इट, यू गॉट अ प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फॉर दैट पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट. सिमिलरली यू कैन थिंक ऑफ डाई जो आप थ्रो करते हैं, एंड यू हैव सिक्स पॉसिबल आउटकम, सो यू कैन हैव एन नंबर ऑफ पॉसिबिलिटीज ऑफ दैट, एंड देन यू कैन कन्वर्ट दैट टू प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन एज वेल. यहाँ पे मैंने कोशिश की है कहीं से ये डायग्राम उठाया हुआ है, कंपेरेटिवली आई थॉट इट वुड बी मोर इजी टू एक्सप्लेन इट थ्रू दैट. दिस इज एन एक्सपेरिमेंट, सो यू गॉट अ फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इट, सो दिस इज रोलिंग अ डाई, सिक्स पॉसिबल आउटकम्स होते हैं, सो यू हैव वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ये मैं पहले उस स्लाइड पर बताया, सो इसलिए आई पोस्टेड दैट स्लाइड देयर. यहाँ पे सिक्स पॉसिबल आउटकम्स हैं, वी रिपीटेड दैट 60 टाइम्स, सो वी गॉट दीज पॉसिबल आउटकम्स, सो ये फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन हो गए. यहाँ पे आपने उसकी प्रोबेबिलिटी सॉर्ट ऑफ बनाई हुई है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ हैविंग वन इज वन ओवर सिक्स, बिकॉज देर आर सिक्स पॉसिबल आउटकम, सो द चांसेज ऑफ हैविंग वन इज वन ओवर सिक्स, द चांसेज ऑफ टू इज ऑल्सो वन ओवर सिक्स, एंड फॉर ऑल द चांसेज ऑफ हैविंग इट वन ओवर सिक्स. सो वेन यू कंबाइन द इंफॉर्मेशन फ्रॉम दीज टू थिंग्स, यू गेट वॉट वी कॉल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, कि आपको एक प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन मिल जाती है, उससे आप उसका मीन और वेरियंस एंड ऑल दिस थिंग कुड बी कैलकुलेटेड. ठीक है, सो आई होप थोड़ा बहुत आपको आइडिया हो गया होगा. बाकी अगर कन्फ्यूजन है, वी कैन ऑलवेज डिस्कस इट एट अ लेटर स्टेज, और यू कैन लुक इट इन टू सम स्टैटिस्टिक्स और टेक्स्ट. सो ऑल रैंडम वेरिएबल फॉलो सम डिस्ट्रीब्यूशन. नाउ दिस इज वॉट इज very relevant to you people, and which should be very much recallable to you always. All random variable follow some distribution. So when we have some random experiment, there is some possible outcomes for that, and when you create its probability distribution, it follows certain pattern or it follows certain distribution. So we have a lot of probability distribution. So in simple, we can say all random variables follow some distributions.
इसमें the distribution of a statistical data is listing or functioning. This is the definition of probability distribution. It's the same thing which I explain it in more simple word, not it's put more formally. So statistical data set is a distribution is a listing of a function showing all the possible values of the data and how often they occur. All possible values, so it's 6 possible values and how often they occur. So something occur 10 times, something occur 20 times out of that 60. So you got a kind of a distribution. And then from that, we assign a probability to each of it and we created a probability distribution. So statistics include dozens of different distribution for categorical and numerical data or continuous or discrete data. अगर आपके पास कंटिन्यूअस वेरिएबल है उसकी अपनी डिस्ट्रीब्यूशन है अगर आपके पास डिस्क्रीट डेटा है उसकी अपनी डिस्ट्रीब्यूशन है सो देयर आर डजन्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशंस इन स्टैटिस्टिक्स आप लोगों ने कुछ पढ़ी भी होगी बहुत ज्यादा है जो प्रोमिनेंट वन है आई जस्ट पुट इट हियर इसमें दो कंटिन्यूअस है और दो डिस्क्रीट है अदरवाइज यू कुड हैव अ लॉट कैन एनीवन टेल मी बाइनोमियल व्हाट इज बाइनोमियल बाइनोमियल सो यस एन एक्सपेरिमेंट दैट हैज टू पॉसिबल आउटकम एक और भी होता है जिसको कहते हैं बर्नौली Bernoulli experiment that also has a two possible outcome and then you have Poisson distribution bhi hi binomial ki hi ek form hai but it's a bit extension to that extending for n number of time normal distribution hai or standard normal distribution hai ye different kind of distributions hai iske alawa aur bhi hai geometric hai geometric distribution hai gamma distribution hai t distribution hai f hai chi square hai and so many more you have read some you may have not read some लेकिन बहुत सारी distribution है और इन सब की applications है we will be facing not all of them यहाँ पे से हम सिर्फ normal और standard normal ही हमें चाहिए just put the other two just to give you के हमारे पास सारे distributions की बहुत सारी types हैं so मैं ज़्यादा detail में नहीं जाना चाहता था I initially thought that I should spend some time on it but then I thought If we start this, it's more like taking you to statistics class rather than preparing you for econometrics class. So I didn't prepare it too much. मैंने एक दो slides बनाई है just to give you an overview. जैसे कि कोई batsman innings खेल रहा होता है, so उसके सिर्फ boundaries दिखा देते हैं and we says okay बहुत अच्छा खेल है उसने. So I'm doing the exactly same thing rather than showing you my whole innings. I'm showing you the boundaries only. ठीक है. So this is important. Why to study these probability distributions? So, normality is the core of all regression analysis. जब हम regression analysis करेंगे, जब हम econometrics study करेंगे, उसमें normality, normal distribution का बहुत ज़्यादा role है. So, it will always come our way. दूसरा, we occasionally model our variable using non-linear ring, such as binomial or Poisson. ये भी use होते हैं, लेकिन आपके course में नहीं है. Some basics idea of this distribution and some minimum familiarity with it is compulsory for you. So that's why I put it here. So binomial distribution is already you people told me that it has a two possible outcome. थोड़ा सा formally हम उसको देख लेते हैं. हम कहते हैं a binomial probability distribution result from a procedure that meet the following requirements. वही वाली बातें हैं. The procedure has fixed number of trials. So the random experiment is repeated for a fixed number of time. Say 30, say 40, say 50. लेकिन fixed number होता है. उसके बाद The trial must be independent. When you perform it once, whatever the outcome is, and then you perform it next time, the second time should be independent of the first time. So that's the independence of these trial from one another. So the reason for that is that the one trial is not affecting the happening or occurrence of the next trial. So that's why we need that. Each trial must have all outcome classified into two categories. So that's the main कि आप outcome दो possible है एक को हम failure कहते हैं एक को हम success कहते हैं success की probability p से represent करते हैं और failure की probability q से represent करते हैं and then we write an equation for that. So हम ये उसकी theory है और इस theory base पे उसका एक probability का एक function होता है जिसके through ये मॉडल किया जाता है या इसकी प्रोबेबिलिटीज को कैलकुलेट कर सकते हैं वी आर नॉट गोइंग टू डू दैट बिकॉज वी डोंट नीड इट एट दिस स्टेज ये आपकी स्टैटिस्टिक्स का एरिया है लेकिन मैं जस्ट आपको एक रिफ्रेशर दे रहा हूँ अगेन एंड अगेन आई एम सेइंग दैट द प्रोबेबिलिटी कॉरेस्पॉन्डिंग टू द रेंडम
वेरिएबल एक्स इन अ बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन कैन बी फाइंडिंग यूजिंग अ फॉर्मूला. नाउ आई डोंट एक्सपेक्ट यू कि आप इन फॉर्मूलों को मेमोराइज करें. आई डोंट वॉन्ट दैट, क्योंकि अभी मैं आपको पाइथन का भी दिखाऊंगा, आपको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का भी दिखाऊंगा. आई डोंट वॉन्ट यू टू मेमोराइज दिस फॉर्मूला, बट एटलीस्ट यू नीड टू नो कि बाइनोमियल क्या है, पाइथन क्या है. कुछ बेसिक जो चीज़ें हैं उसका आपको पता होना चाहिए कि फॉर एग्जाम्पल इसका बाइनरी आउटकम होता है नंबर ऑफ ट्रायल्स इज फिक्स्ड, इंडिपेंडेंस है एवेंट्स का. थोड़ी सी थ्योरी का आपको पता होना चाहिए. फैक्ट यू कि आप इसको मेमोराइज करें. वो दौर गुजर गया कि यू यूज टू मेमोराइज अ लॉट ऑफ फार्मूलाज एंड ऑल दैट थिंग. फॉर मी इकोनोमेट्रिक्स का कोर्स बहुत ज़्यादा थ्योरेटिकल है. आई विल ट्राई टू पुट यू ऑन एप्लीकेशन ऑफ इट रादर देन पुटिंग यू ऑन द मेमोराइजेशन ऑफ द फार्मूलाज. मोस्ट प्रोबेबली आई विल बी एडिंग अ फार्मूला शीट विद यूर पेपर सो दैट यू डोंट हैव टू मेमोराइज द फार्मूलाज. सो यहाँ पे what does this equation shows, I already told you probability of success and failures are p and q respectively. So x is representing the number of trials, how many times you have repeated the experiment, and then what else is left here, these are the parameters. Uske baad iske pe kuch aur workout hua hua hai, aur they found ke agar aapne mean find karna ho, koi binomial process ho, uska agar aapne mean find karna hai, so that's is equal to n into p. Agar variance ya standard deviation find karna hai, you can do that as well. Next one jo hai, that's Poisson distribution. That's again discrete hai. Ye bhi discrete distribution hai. By discrete I mean ke isme आपके पास जो आउटकम है एक्सपेरिमेंट का दैट कम्स विद अ होल नंबर और एन इंटीजर नंबर रादर देन फ्रैक्शंस. सो पाइथन डिस्ट्रीब्यूशन इज अ डिस्क्रीट प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन दैट अप्लाइज टू अकरेंस ऑफ सम एवेंट्स ओवर अ स्पेसिफाइड इंटरवल. अब बाइनोमियल का तो आपने एप्लीकेशन आपको समझ आ रही है कि कोई एक्सपेरिमेंट हो जैसे पास और फेल का है और कॉइन टॉसिंग का एक्सपेरिमेंट है. पाइथन की डिस्ट्रीब्यूशन काफ़ी सारी हो सकती है. फॉर एग्जांपल जो बुक्स में ज़्यादातर कोट की जाती है वो कहते हैं कि कोई ऐसा केस हो जैसे कोई कॉल सेंटर है उसमें कॉल्स आ रही है. सो द नंबर ऑफ टाइम्स यू गेट कॉल्स दैट्स कॉल उसको हम फिर मॉडल करते हैं थ्रू पाइथन डिस्ट्रीब्यूशन. या मैंने खुद जो रिसर्च की थी ड्यूरिंग माई PhD, आई वॉज लुकिंग एट द रोड एक्सीडेंट. सो रोड एक्सीडेंट्स द वे इट अकर्स वी मॉडल इट थ्रू पाइथन डिस्ट्रीब्यूशन. नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन या कोई और डिस्ट्रीब्यूशन उसको नहीं मॉडल कर सकता. सो दिस इज अ स्पेसिफिक डिस्ट्रीब्यूशन फॉर समथिंग और अ काइंड ऑफ वेरिएबल दैट कम विद अ स्पेसिफाइड इंटरवल. किसी स्पेसिफाइड इंटरवल के थ्रू वो चीज अकर हो रही होती है. सो यू मॉडल सच काइंड ऑफ फिनोमेना थ्रू पाइथन डिस्ट्रीब्यूशन. सो द रैंडम वेरिएबल एक्स इन द नंबर ऑफ अकरेंस ऑफ द एवेंट इन इंटरवल. द इंटरवल कैन बी टाइम डिस्टेंस एरिया वॉल्यूम और सम सिमिलर यूनिट. सो आप कोई भी फिनोमेना इससे मॉडल कर सकते हैं, उसकी प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट कर सकते हैं अगर वो पाइथन डिस्ट्रीब्यूशन को फॉलो करता हो. कि मतलब अगर वो किसी स्पेसिफिक इंटरवल्स के थ्रू आ रहा हो और वो इंटरवल आपको मालूम नहीं हो, सो यू कैन फाइंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ हैपनिंग ऑफ दैट थिंग. सो यू कैन फोरकास्ट द प्रोबेबिलिटीज ऑफ सच थिंग्स. ये फिर उसका फॉर्मूला है. अगेन आई वुड से यू डोंट नीड टू मेमोराइज द फॉर्मूला, बट वन थिंग यू नीड टू नो कि इसमें दो पैरामीटर्स हैं, ये म्यू और एक्स. ये दो पैरामीटर्स हैं, ये ई जो है दैट्स कांस्टेंट 2.71. ये दो पैरामीटर्स हैं और इसका जो मीन और वेरिएंस होता है इस डिस्ट्रीब्यूशन का दैट्स इक्वल. द रैंडम वेरिएबल एक्स इज द नंबर ऑफ अकरेंस ऑफ एन इवेंट ओवर सम इंटरवल. द अकरेंस मस्ट बी रैंडम, दिस इज इंपॉर्टेंट. जब आप कॉल आ रही होती है कॉल सेंटर में, इट्स रैंडम, यू डोंट नो हाउ लॉन्ग इट विल टेक टू गेट अनदर कॉल और अनदर कॉल. व्हेन अ रोड एक्सीडेंट हैपेंस इट्स रैंडम, यू डोंट नो. और कोई जानबूझ के तो नहीं करता होता या कोई खास पैटर्न तो उसमें फॉलो नहीं होता. सो दैट्स द फिनोमेना परफेक्टली आइडियल फॉर पाइथन डिस्ट्रीब्यूशन. द अकरेंस मस्ट बी इंडिपेंडेंट ऑफ ईच अदर. अगेन अकरेंस एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होती है. व्हेन अ कॉल सेंटर गेट अ कॉल द अदर कॉल इज नॉट डिपेंडेंट ऑन द प्रीवियस कॉल मोस्ट प्रोबेबली, क्योंकि डिफरेंट लोग कॉल कर रहे होते हैं या वो डिफरेंट लोगों को कनेक्ट कर रहे होते हैं. यस यस, लेकिन यू कैन कंट्रोल फॉर दैट. मैन डिपेंडेंट इस तरह हो सकती है, फॉर एग्जांपल धुंध है, एक गाड़ी लगी पीछे दो तीन. व्हेन आई वाज चेकिंग अ डेटा फॉर माय स्टडी आई फाउंड वन एक्सीडेंट जिसमें 52 गाड़ीज धुंध में फॉग में. इट वाज नीदरलैंड डेटा. सो इट हैपेंस बट देन यू कैन कंट्रोल फॉर दैट. You can control for all these things and then you can see the pure effect of occurrence.
रिग्रेशन मॉडल जो है उसमें आप यही देखते हैं कि आप दो वेरिएबल्स का इफेक्ट देखते हैं कि फॉर एग्जांपल अगर प्राइस चेंज होती है तो क्वांटिटी में क्या चेंज आ रहा है, कीपिंग एवरीथिंग कांस्टेंट. दैट्स व्हाट यू स्टडी इन इकोनॉमिक्स. बट इन इकोनोमेट्रिक्स यू विल बी डूइंग दैट कि कैसे उसको कंट्रोल करेंगे, कैसे उसको देखेंगे. ठीक है. सो द अकरेंस मस्ट बी इंडिपेंडेंट ऑफ ईच अदर. द अकरेंस मस्ट बी यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर द इंटरवल बीइंग यूज्ड. इसके पैरामीटर्स हैं म्यू एंड वही म्यू है और दूसरा एक्स था. सो इसका मीन और वेरियंस दोनों सेम होते हैं, म्यू के बराबर होते हैं. इसको पैरामीटर सिंगल इसी पैरामीटर से इसको डिफाइन करते हैं. सो पाइनोमियल और पाइथन में जो डिफरेंस है, आई थिंक आई आस्क्ड यस्टरडे क्लास या आपसे या दूसरे सेक्शन से पूछा था. सो समवन टोल्ड मी वेरी राइटली द बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन इज अफेक्टेड बाय द सैंपल साइज एन एंड द प्रोबेबिलिटी पी, वेयर एज द पाइथन डिस्ट्रीब्यूशन इज अफेक्टेड ओनली बाय द मीन म्यू. दूसरा ये है कि पाइनोमियल जो है दैट्स फॉर अ फिक्स्ड नंबर ऑफ ट्रायल और पाइथन में कोई अपर लिमिट नहीं है. इट कुड बी रिपीटेड फॉर इनफाइनाइट नंबर ऑफ ट्रायल्स, डजंट मैटर. सो ये दो मेजर डिफरेंसेस हैं. उसके बाद हम जाते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन पे. नाउ ये जो दो डिस्ट्रीब्यूशंस आपसे डिस्कस की, पाइथन और बाइनोमियल, दीज आर डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन जिसमें हम इंटरवल में या काउंट में वेरिएबल को देखते हैं. सो एक में हमने दो पॉसिबल आउटकम्स को देखा और उसकी प्रोबेबिलिटी की बात की, फिक्स्ड इंटरवल्स के लिए बात की. दूसरा जो है उसमें हमने इनफाइनाइट इंटरवल के लिए या कोई अपर लिमिट उसमें नहीं है और रेंडम अकरेंस एक फिनोमिना है और उसका दरमियान कोई एक इंटरवल है. सो हम उसकी प्रोबेबिलिटी को कैलकुलेट कर सकते हैं. नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन जो है दैट्स अ कंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन. इट्स इज अ वेरी पॉपुलर वन एंड आई थिंक यू आर मोर फेमिलियर विद दैट. सो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, इट इज वेल नोन डिस्ट्रीब्यूशन. इट हैज अ लॉट ऑफ एप्लीकेशन इन इकोनॉमिक्स, मैनेजमेंट एंड डिसीजन मेकिंग. नाउ दिस इज वेरी डिफिकल्ट क्वेश्चन और आई अगेन वुडंट एक्सपेक्ट यू कि आप इसको याद करें. सॉफ्टवेयर डू दीज थिंग्स, सेट इट फॉर यू. आपको याद करने की जरूरत नहीं है, बट एटलीस्ट यू शुड बी एबल कि आप रिकोगनाइज कर लें कि अच्छा ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन की क्वेश्चन है. अगर इसके साथ पाइथन और कोई और में लिख दूँ तो एटलीस्ट यू शुड बी एबल टू टेल कि ये नॉर्मल है, ये पाइथन है, ये है. ठीक है. यू कैन थिंक ऑफ समथिंग लाइक दिस. नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन को अगर आपने रिप्रेजेंट करना है इन माई कोर्स, यू डोंट नीड टू राइट दिस थिंग, यू कैन राइट इट लाइक दिस. Variable y, normally distribution with mean mu and standard deviation sigma. और ये दो क्यों लिखे हैं यहाँ पे, क्योंकि ये दो वाहे दो पैरामीटर्स हैं इस फंक्शन में जो इस फंक्शन को डिफाइन कर रहे हैं. ठीक है ना. पाई और ई जो है, दिस इज समथिंग विच इज कॉन्स्टेंट, कॉन्स्टेंट वैल्यूज हैं. तो ये फंक्शन जो है दैट्स द नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन और फिर आप उसके थ्रू नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन को ड्रॉ कर सकते हैं. मैंने कोशिश की है. हम कहते हैं कि जो मोस्ट वैल्यूज होती है इस क्लस्टर अराउंड द मीन, ये डिफरेंट वैल्यूज है एक्स की. मतलब यू हैव लेसर वैल्यू ऑन दिस टेल, द नंबर ऑफ वैल्यूज इंक्रीजेज एज यू कम क्लोजर टू मीन. मीन पे पहुंच के मैक्सिमम वैल्यूज होती है एंड देन द वैल्यूज अगेन कम डिक्रीजिंग एज यू मूव अहेड ऑफ मीन. एंड पे जाके अगेन आपके पास वैल्यूज कम हो जाती है. इसमें दो पैरामीटर्स हैं. दिस इज इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड, वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड. अगर हम म्यू को चेंज करते हैं, विच इज द मीन, अगर हम नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में मीन को चेंज करते हैं, दिस डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूशन शिफ्ट एक्स एक्सिस पे मूव करता है. मतलब अगर म्यू इंक्रीज होता है सो दिस विल मूव, आगे मूव होगा. सो इट्स लाइक अभी यहां पे है, सो इट विल मूव लाइक दिस एंड मजीद, तो ये मूव होता जाएगा टूवर्ड द राइट साइड. और अगर मीन को कम करते हैं, लेफ्ट साइड मूव होगा. सेकेंड थिंग इज द वेरियंस और द स्टैंडर्ड डेविएशन. अगर आप स्टैंडर्ड डेविएशन को चेंज करते हैं, सो इट विल इंक्रीज और डिक्रीज द स्प्रेड, ये पीकनेस कम या ज्यादा होगी. सो दीज टू पैरामीटर्स इफेक्ट द नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टू दिस टू चेंजेस. ठीक है. एक ओरिजन को शिफ्ट कर रहा है, मूव कर रहा है पूरी डिस्ट्रीब्यूशन को. दूसरा उसकी स्प्रेड को कम या ज्यादा कर रहा है. एंड यू नो बाई डेफिनेशन एज वेल, variance या standard deviation refers to the measurement of spread. Average spread ही होती है. So if you change the variance, the spread will change. So properties of normal distribution, well, it's very much known. It's based on continuous data.
डेटा हमारे पास कंटिन्यूस डेटा होता है सो कुड हैव एनी पॉसिबल वैल्यूज विद इन ए गिवन इंटरवल इट्स पॉसिबल वैल्यू लाई ऑन द एंटायर रियल नंबर 9 सो इट्स रेंज फ्रॉम माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी जो आपके पास नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन होती है लेफ्ट साइड पे माइनस इन्फिनिटी है राइट साइड पे प्लस इन्फिनिटी है एंड द एंटायर स्पेक्ट्रम इज कवर्ड इट्स सिमेट्रिकल शेप मीन के राइट साइड पे और लेफ्ट साइड पे मिरर इमेज होता है दोनों का यू आर फेमिलियर विद दैट एज वेल ड्यू टू सिमेट्री द मीन एंड द मीडियन लाई एट द सेम पॉइंट नो मैटर वट म्यू एंड सिग्मा दैट्स द मीन एंड स्टैंडर्ड डेविएशन आर द एरिया बिटवीन म्यू एंड सिग्मा एंड म्यू प्लस सिग्मा इज अबाउट 66.7% सो दैट्स आप इसको यूं कह सकते हैं हेलो डिस्कशन नहीं प्लीज हम इसको यूं देखते हैं कि हम कहते हैं कि मीन में आप एक स्टैंडर्ड डिविएशन प्लस और माइनस करते हैं सो द ऑब्जर्वेशन द नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन विद इन दैट रेंज वुड बी 66.7% लेट्स से यू हैव अ सैंपल सो 66.7% ऑफ दैट इफ इट्स नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड 66.7% ऑफ योर सैंपल विल फॉल बिटवीन दिस इंटरवल देन विद इन टू स्टैंडर्ड डिविएशन 95% एंड देन विद इन थ्री स्टैंडर्ड डिविएशन 99.7% I don't know the fail grade formula here in NUST. As for now, wo bhi relative grading karte hain. My previous institution also used to do relative grading. So the fail for that was mean minus 2 standard deviation. So if anyone who score less than mean minus 2 standard deviation, that person get F. So that's below 5%. So if you are below 5% of your class, you get F. Irrespective of whatever the overall score kya hai, kisi ka yes kya hai, minimum kya hai, but this all define the distribution. If it's normally distributed, so the bottom 5% get F grade. Okay, so more or less that's very realistic. You are at the very yahan pe aap kahin pe located hai, baki class are either located. So obviously you are far behind from your colleagues. Theek ho gaya, aage kya hai? Almost all values fall within 3 standard deviation. So because 99.7% mean almost 100%, so that's make it almost all values. Now this is an application I took you from a book of statistics. Isme unhone US ke jo male ya female data hai dono ka separately liya hua hai aur usko dekha hai. It follows a normal distribution. If you look at these data. ये उन्होंने उसके हिस्टोग्राम बनाया हुआ है 55.5 हाइट है उनकी 55.5 सेंटीमीटर देन 56.5 देन 57 जो इसकी मिड पॉइंट है हर बार के सो ये उधर ये डिनोट किए हुए हैं सो इफ यू सी इट फॉलो मोर और लेस अ नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन सो दिस शोज के नॉर्मली जब आप पॉपुलेशन का डाटा लेते हैं हाइट का एज का और इनकम का दिस फॉलोज मोर और लेस अ नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन परफेक्ट नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होती बट क्लोज टू नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन होती है ये कैलकुलेट किए गए हैं स्टैंडर्ड डिविएशन मीन ये एक स्टडी है उससे ली गई थी उस स्टैटिस्टिक्स की बुक में और फिर यहाँ पे ऐड किया था सो दिस इज द रेफरेंस टू दैट सो दिस वन इज एक्स डिस्ट्रीब्यूशन दिस इज ऑफ द फीमेल विद मीन हाइट 63.7 एंड स्टैंडर्ड डिविएशन ऑफ 2.5 एंड दिस इज फॉर द मेल 69.1 विद स्टैंडर्ड डिविएशन ऑफ 2.6 सो ये मेल का डेटा है ठीक है सो ये एक काइंड ऑफ नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन फॉलो कर रहा है ये उसकी एक छोटी सी एप्लीकेशन थी देयर इज अ प्रॉब्लम विद नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन नॉर्मली वी डोंट यूज नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन इन आवर प्रोबेबिलिटी कैलकुलेशन ऑल दैट व्हाई वी डू दैट वेल द प्रॉब्लम इज जब भी हमारे पास कोई डेटा आता है लेट्स से कोई भी आप रेंडम एक्सपेरिमेंट है या रेंडम वेरिएबल है जो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है उसका अपना एक मीन होगा अपना एक वेरियंस होगा सो इट बिकम क्वाइट कॉम्प्लिकेटेड बिकॉज In practice, you can have unlimited possible normal distribution. Kisi ka mean kuch hoga, kisi ka mean kuch aur hoga, kisi ka mean kuch aur hoga, kisi ka standard deviation kuch aur hoga. So you will have some standard distribution like this, kuch is tarah hongi, kuch yahan pe hongi. You don't have any standardization. Har dafa, jab aapko probability calculate karni hogi, you would have to do some hefty computation and mathematical tools aapko chahiye honge calculus ke. इंटीजर आपको क्या होता है इंटीग्रल आपको कैलकुलेट करना होगा विद सर्टेन रेंजेस व्हिच इज वेरी कॉम्प्लिकेटेड जी
यस, लेकिन हम मोस्टली नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन की इस वक्त बात कर रहे हैं, उन सब के लिए टेबुलेटेड वैल्यूज और वो जो कैलकुलेट की गई है, दैट्स टू सॉर्ट आउट दैट प्रॉब्लम, ठीक है ना. सो इसलिए हम इस प्रॉब्लम को हल करने के लिए, सो द प्रॉब्लम आई सेड, आई होप यू गॉट दैट आइडिया, कि अनलिमिटेड नंबर ऑफ पॉसिबल नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन हो सकती है बाई चेंजिंग म्यू एंड स्टैंडर्ड डिविएशन. यू कुड हैव a very large number of normal distribution for almost any phenomena which is following normal distribution. So that's complicated. Why is complicated? Because when we used to, when we need probability for calculating from that normal distribution, we have to do in integral, kuch mathematical calculus aapko use karni padti hai, area under the curve aapko define karna padta hai, uske liye integral aapko use karna hota hai, uski definite or indefinite integral. I'm not sure if you know, pata hai, padhe hai? पढ़े होंगे, आई एम श्योर यू आर नॉट एक्सपर्ट ऑफ दैट, दैट आई एम श्योर, क्योंकि बिजनेस मैथ्स और मैथमेटिक्स फॉर इकोनॉमिस्ट में इतना नहीं पढ़ाई जाती है. हाँ, यस, दैट समेशन साइन, यस, वेरी गुड, एस की तरह साइन होता है. सो आई एम नॉट गोइंग फॉर दैट, के थैंक्स टू सम स्टैटिस्टिशियन, उन्होंने स्टैंडर्ड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन इंट्रोड्यूस किया. What standard normal distribution do, it convert all kind of normal distribution with different mean and variance to a standard normal distribution. Mean uska zero ho jata hai aur variance one ho jata hai. And that jo integral hai, uske liye unhone ek table banayi hui hai. Us table se aap values jo aap use karte rahe, I'm sure aap, you have done that. Z score aap calculate karte hain, table se value dekhte hain, critical value dekhte hain aur aap hypothesis test karte hain. So you, that, why they did that? Because it helps you to get rid of all these things. Otherwise, आपको ये सारा कुछ करना पड़ता है. Standard normal distribution is a standardized random variable have mean zero and standard deviation one. और हम कहते हैं कि अगर x एक normal distribution है with mean mu और standard deviation sigma, it's converted to x with again normally है. लेकिन नाउ द मीन इज जीरो एंड स्टैंडर्ड डिविएशन इज वन. सो आपने एक स्टैंडर्ड वेरिएबल को, स्टैंडर्ड रैंडम वेरिएबल को, एक रैंडम वेरिएबल को जो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड था, उसको एक स्टैंडर्ड नॉर्मल में कन्वर्ट कर दिया, एंड इट हेल्प्स यू अ लॉट. और हम कहते हैं कि उसकी फिर ये इक्वेशन बनती है, आई एम श्योर यू आर फेमिलियर विद दिस इक्वेशन. आप एक्स से एवरेज को माइनस करते हैं और उसको उसके स्टैंडर्ड डिविएशन से डिवाइड करते हैं, एंड देन you convert that to z variable, or z variable ke paas aapke paas ek tabular values given hai jisse aap uski probability ko use karke usko solve karte hain. I'm sure you know that, theek hai. So these are the steps, I'm sure you are familiar with that as well, ke kaise aap ye conversion karte hain normal distribution se standard normal distribution mein. Aapke paas mu आपको मालूम होना चाहिए, स्टैंडर्ड डिविएशन आपको पता होना चाहिए. सो यू यूज एक्स एल और एक्स यू, ये दो अपर और लोअर लिमिट्स होते हैं आपकी जेड डिस्ट्रीब्यूशन में. नॉर्मली हमारे पास अगर राइट साइड पे है या लेफ्ट साइड पे है या दोनों साइड पे है, उससे ये डिटरमिन होता है. आप एक्स की दो वैल्यू हो सकती है, एक वैल्यू हो सकती है, डिपेंडिंग ऑन दैट यू कुड हैव जेड लोअर लिमिट, जेड अपर लिमिट, और जस्ट जेड वैल्यू. इट डिपेंड के प्रॉब्लम की नेचर क्या है, आपको किस टाइप की प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करनी है, और आप उस एक्स रिस्पेक्टिव से एवरेज और मालूम सब्ट्रैक्ट करते हैं, और स्टैंडर्ड डिविएशन से डिवाइड करते हैं, एंड यू कन्वर्ट दैट टू द जेड एल और जेड यू वैल्यू, और फिर आप उसकी प्रोबेबिलिटी को कैलकुलेट कर लेते हैं. आई थिंक आई पुट इट हियर विद दिस एग्जाम्पल. लेट से वही जो आपको डेटा दिखाया कुछ स्लाइड्स पहले, यूएस के उसका हाइट का, पॉपुलेशन का, मेल और फीमेल का डिफरेंटली. सो इफ वी आर इंटरेस्टेड, कि अगर हम कोई लेट्स से हमारे पास वो फीमेल्स का डेटा गिवन है, आई थिंक आई हैव इट हियर, ये, सो दिस वन, ये हमारे पास डेटा है सारा फीमेल्स का, उसकी नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है. हम इसमें इंटरेस्टेड है कि अगर हम इस पूरे सैंपल से एक फीमेल को सेलेक्ट करते हैं, सो व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी कि उसकी हाइट विल बी इक्वल टू दिस और दिस वैल्यू. सो You can apply all that tool. आपको पता है कि इसका एवरेज क्या है, स्टैंडर्ड डिविएशन क्या है, एंड देन यू कैन सॉल्व इट आउट. यू कैन डू दैट. हमने अपर लिमिट यहाँ पे इन्फिनिटी ली है बिकॉज वी आर इंटरेस्टेड इन 70 inches और हायर. सो इट्स द सर्टन लिमिट और बियॉन्ड दैट. सो दैट्स अ रेंज डिफाइंड ऑन दिस साइड, इस साइड पे. सो इट्स लाइक लिमिट हियर एंड एनीथिंग बियॉन्ड दैट. सो इसलिए
अपर लिमिट को इन्फिनिटी रखा हुआ है, लोअर लिमिट को हमने कैलकुलेट किया हुआ है. सो यू कैलकुलेट जेड स्कोर, आप कैलकुलेट कर लेते हैं विच इज़ इक्वल टू 2.52. आप टेबल यहाँ पे एक मैंने स्क्रीनशॉट ली हुई है, सो 2.52 आपके पास वैल्यू आई है. सो यू जेड में आप 2.5 देखते हैं, 0.2 यहाँ पे है. सो दिस इज़ द वैल्यू. ये वैल्यू आप लेके प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करते हैं, दैट्स 0.0059 या 1/170. मतलब अगर आप 170 में से एक फीमेल का ये चांस है कि उसकी जो हाइट होगी दैट वुड बी हायर और इक्वल टू दिस वैल्यू. सो ये एक सिंपल, वेरी सिंपल सा केस था नॉर्मल से स्टैंडर्ड नॉर्मल में जाने का और उसकी एप्लीकेशन का कि प्रोबेबिलिटी कैसे कैलकुलेट करते हैं. आई एम नॉट हियर व्हाई आई शो यू दिस ऑल. द रीजन इज जब हम रिग्रेशन मॉडल को कैलकुलेट करेंगे या उसकी पैरामीटर्स को एस्टिमेट करेंगे, वी विल बी डूइंग दिस प्रोसेस फॉर एवरी पैरामीटर ऑफ दैट. लेट्स से हमारे मॉडल में 5 वेरिएबल है, सो एक ही मॉडल में 5 दफा ये प्रोसेस रिपीट होता है. सो दैट्स व्हाई इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू नो दैट प्रोसेस, बिकॉज यू नीड टू टॉक अबाउट एवरी वेरिएबल इंडिविजुअली कि ये इक्वल टू 0 है और नहीं है, और अगर नहीं है तो क्या है प्रोबेबिलिटी उसकी क्या है. सो इसलिए यू एटलीस्ट नीड टू हैव अ फेयर आइडिया ऑफ हाउ दिस प्रोसेस इज अप्लाइड इन स्टेप्स. ओके, नाउ आपकी बारी आ गई है हाइपोथेसिस टेस्टिंग. सो हु इज गोइंग टू टेल मी व्हाट इज हाइपोथेसिस? लेट मी पुट इट मोर फॉर्मली. यू पीपल वर राइट, वेरी गुड जी. टेस्टिंग योर ओन अजम्पशंस. Yes, that's what we do through hypothesis testing. Okay, let me put it more formally. We say when we have certain claims about population, we put that in a formal way, जिसको हम कहते हैं hypothesis. फिर hypothesis को हम दो hypothesis में divide करते हैं. एक hypothesis होता है जिसको हम कहते हैं null hypothesis, जिसमें हम कहते हैं कि ये claim जो है ये exist करता है, और एक null hypothesis होता है कि ये claim exist नहीं करता. So it's like equal to 0 or not equal to 0 or equal to 0 less than 0 bhi ho sakta hai, nahi bhi ho sakta hai, depend karta hai kisi specific value. For example, abhi jo humne probability calculate ki female ki, ke let's say the average height of a female is equal to 70 inches or 160 centimeters something. Theek hai, so that's one hypothesis. Uske against different hypothesis aa sakte hain, jisme ek hum kehte hain ke mujhe ek cheez to bhul gayi. तो हम एक हाइपोथेसिस जो है उस पर हम लिखते हैं कि हाइट इज इक्वल टू दिस थिंग, दिस पर्टिकुलर वैल्यू. उसका अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस उसका अपोजिट होगा. इट कुड बी इट्स नॉट इक्वल टू दिस वैल्यू, इट कुड बी इट्स लेस देन दिस वैल्यू, इट कुड बी इट्स ग्रेटर देन दिस वैल्यू, एंड दे डिफाइन इफ हाइपोथेसिस इज टू टेल और वन टेल और वट एवर. उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट स्टेप. नेक्स्ट स्टेप क्या होता है हाइपोथेसिस टेस्टिंग में? यस, सिग्निफिकेंस लेवल भी आप डिसाइड कर सकते हैं कि आप किस लेवल पे इसको टेस्ट करना चाहते हैं. फॉर एग्जांपल 100 में से कितनी दफा जब आप इसको ट्राई करें इट वुड बी ट्रू, और कितनी दफा इट वुडंट बी ट्रू, दैट्स आल्सो ओके. चलो ठीक है, मैं मान लेता हूँ कि ये स्टेप है. उसके बाद आगे क्या है? एक चीज आप भूल रहे हैं, हाउ वी गोना टेस्ट दैट? यस, टेस्ट स्टैटिस्टिक. टेस्ट स्टैटिस्टिक्स वाला वेरी इंपॉर्टेंट है कि आप कौन सी डिस्ट्रीब्यूशन यूज करेंगे. इज इट नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, इज इट टीप डिस्ट्रीब्यूशन, इज इट काई स्क्वायर, इट्स एफ स्टैटिस्टिक्स, कौन से वाले यूज करेंगे? सो कैन एनीवन टेल मी सम एप्लीकेशन के कौन से केस में टी यूज होता है, कौन से में जेड यूज होता है, या कोई और यूज करते हैं? हम हाथ रेज करके अभी इस तरफ से पूछ रहे, तो आप लोगों ने एक एक बता दिया अभी साइड से. जी वेरी गुड, एक्सीलेंट जी. कोई और? काई स्क्वायर कब यूज करते हैं? नोबडी वांट टू टॉक अबाउट इट. ठीक है, अच्छा चलें, जेड और टी का क्लियर हो गया है. देयर इज टू मोर, काई स्क्वायर एंड एफ. नो, काई स्क्वायर में जब हम वेरियंस को चेक करना चाहते हैं, टेस्टिंग वेरियंस इक्वल टू 0 और टू सम स्पेसिफिक वैल्यू. और एफ स्टैटिस्टिक, यस, एफ स्टैटिस्टिक इज विद इनोवा. इनोवा इज एनालिसिस ऑफ वेरियंस. जब आप 3-4 मीन्स को उसकी इकट्ठा देखना चाहते हैं कि इफ दिस इज इक्वल टू वन इन अदर और इफ इट्स ऑल इक्वल टू 0, हमें टी स्टैटिस्टिक्स, जेड स्टैटिस्टिक और इनोवा या एफ स्टैटिस्टिक्स की जरूरत पड़ती है इकोनोमेट्रिक्स में, बिकॉज वी आर इंटरेस्टेड कि हम देखें कि एक तो ये कि जो हम मॉडल बना रहे हैं, जब हम डेटा को, इकोनोमेट्रिक्स ऑल अबाउट मॉडलिंग द डेटा,
तो जब आप डेटा को मॉडल करते हैं, जो दो वेरिएबल्स हैं, लेट्स से एक डिपेंडेंट है और एक इंडिपेंडेंट है, इस इंडिपेंडेंट का डिपेंडेंट वेरिएबल पे जो इफेक्ट है क्या वो मैटर करता है या नहीं करता, दैट्स फर्स्ट थिंग विच यू कैन टेस्ट थ्रू टी स्टैटिस्टिक्स और जेड स्टैटिस्टिक्स. दूसरा ये, लेट्स से एक डिपेंडेंट वेरिएबल है और पांच इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, क्या ये पांचों डिपेंडेंट वेरिएबल का एग्रीगेट इंपैक्ट ये इस एक वेरिएबल पे मैटर करता है या ये भी बाय चांस है. सो फॉर दैट यू नीड एनोवा और एफ स्टैटिस्टिक्स. सो लेट मी क्विकली शो यू द स्टेप्स. ट्रेडिशनल मेथड ऑफ टेस्टिंग हाइपोथेसिस, अगेन आई कॉपी पेस्टेड इट फ्रॉम समवेयर, आई एम नॉट दैट स्मार्ट कि मैं इस तरह की वो डिजाइन वगैरह बना लूं. दिस इज द होल स्टोरी कि आप आइडेंटिफाई करते हैं, आप देखते हैं, एक क्लेम क्रिएट करते हैं अबाउट द पॉपुलेशन, फिर आप नल और अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को डिफाइन करते हैं विद इक्वल टू साइन, लेस देन इक्वल टू साइन और ऑल दीज. उसके बाद आप क्रिटिकल रीजन को डिफाइन करते हैं, आप एक डिस्ट्रीब्यूशन को डिफाइन करते हैं, आप उसकी वैल्यू को डिफाइन करते हैं, आप क्रिटिकल एरिया के साथ उसको मैच करते हैं, एंड देन यू टेल के कौन से वाला हाइपोथेसिस क्या है, और फिर उसके बाद आप एक एनालिसिस करते हैं. दिस इज मोर लेस फुल डायग्राम दैट कवर ऑल दैट कंपोनेंट. वेरी ब्रीफ, आपको अगेन हाईलाइट्स ही कर रहा है. नॉट दूसरी चीज जो रह गई है, वेल आई विल स्किप दैट टाइप वन टाइप टू एरर, मैं इसको छोड़ देता हूँ. आई ऑलरेडी टोल्ड यू हाइपोथेसिस टेस्टिंग क्यों जरूरी है इकोनोमेट्रिक्स के लिए. वी कन्वर्ट अवर इकोनॉमिक मॉडल इंटू इकोनोमेट्रिक मॉडल. मैंने कल बात की थी इकोनॉमिक मॉडल की और इकोनोमेट्रिक मॉडल की कल बात की थी, एंड आई एम गोना कंटिन्यू दैट डिस्कशन फ्रॉम नेक्स्ट लेक्चर ऑनवर्ड. इकोनॉमिक मॉडल में ये बात की थी कि आप दो वेरिएबल्स या दो से ज्यादा वेरिएबल्स के दरमियान रिलेशनशिप देखते हैं, फॉर एग्जांपल प्राइसेस और क्वांटिटी डिमांड के दरमियान, प्रोडक्टिविटी और मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस के दरमियान. बातें नहीं. सो आप उसमें ये देखना चाहते हैं कि कैसे ये रिलेशनशिप जो है ये होल्ड करता है. सो टेस्ट स्टैटिस्टिक्स या ये जो हाइपोथेसिस टेस्टिंग है उसमें हम रियल लाइफ डेटा पहले उठाते हैं, उसके बाद हम फिर स्टेटिस्टिकल सिग्निफिकेंस चेक करते हैं कि ये वेरिएबल जो है क्या ये मैटर करता है. फॉर एग्जांपल अगर मैं बात कर लूँ प्रोडक्टिविटी की बात कर लूँ, या चलें डिमांड सप्लाई की, वो इज मोर इजी फॉर मी. हम कहते हैं कि क्वांटिटी डिमांडेड इज फंक्शन ऑफ प्राइस, फंक्शन ऑफ इनकम एंड सो मेनी अदर थिंग. सो मुझे इंडिविजुअल लेवल पे देखना पड़ेगा कि रियल लाइफ में जो डेटा है किसी चीज़ के लिए, मैं प्रोडक्शन डिमांड फंक्शन कैलकुलेट कर रहा हूँ इकोनोमेट्रिक मॉडल यूज़ करके, तो रियल लाइफ का जो डेटा है क्या वो इस चीज़ को सपोर्ट कर रहा है कि प्राइसेस जो है वो क्वांटिटी डिमांड को नेगेटिवली इफेक्ट कर रही है, या इनकम जो है वो पॉजिटिवली इफेक्ट कर रही है, या एक्स वाई जेड जो फैक्टर है वो उसको किस तरह इफेक्ट कर रहे हैं. सो उसके लिए हमें स्टैटिस्टिकल सिग्निफिकेंस देखनी होती है, जिसके लिए हम हाइपोथेसिस टेस्टिंग यूज करते हैं कि ये चीज़ इक्वल टू जीरो है या ये चीज़ इक्वल टू नॉट जीरो है. I will be telling you that thing, but as long as you know the steps in hypothesis testing, you will understand it. But if you don't know that test, that steps, or at least you have no idea of that, then you wouldn't get it. Analysis of variance, final slide. So, इसमें हम इस तरह की कोई केस को डिस्कस करते हैं. I just wanted to show that equation. Mu1 is equal to mu2 is equal to mu3 is equal to mu n is equal to 0. So, आप एक से ज्यादा मीन की आपस में इक्वालिटी को या ओवरऑल उसकी सिग्निफिकेंस को देखना चाहते हैं कि तीन चार जो फैक्टर्स हैं क्या वो मेरे डिपेंडेंट वेरिएबल को या मेरे जो वेरिएबल ऑफ इंटरेस्ट है उसको इफेक्ट कर रहे हैं या नहीं, या उसका इफेक्ट जो है वो सिग्निफिकेंट है या नहीं है. इसके लिए हम एफ स्टैटिस्टिक्स को यूज करते हैं और ये हम डिस्कस करते रहेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में. आई थिंक मेरा टाइम हो गया है, आई विल स्टॉप हियर.